उसके बाद मरीच, अभी चिकन और आलू डालेगा। हाँ, आलू और प्याज डाल दिया। अभी कलर थोड़ा डालेगा। चिल्ली भी थोड़ा डाल देगा। ये कलर उसके बाद जीरा भी थोड़ा डालेगा। और थोड़ा नमक भी डालेगा। और अभी कलर देखो तो, बहुत दिन के बाद मैंने चिकन बनाया था, ठीक है, बहुत दिन के बाद। तो आज का कलर देखो एक बार, बढ़िया लगता है। ओए, ये कलर ही जमो, वाह गजब। आवाज़ में आ गई पर ना, क्या बोलो यार, नहीं तो मेरा मुंह में थी। अरे ये आ गया, पानी आ गया भाई, पानी पानी पानी। मजबूरी हूँ। अभी ख़त्म हो गया चिकन बनाने वाला।